الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما فبشر عباد الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين البتہ تحقیق ہے یوسف علیہ السلام میں وَإِخْوَتِهِ اور ان کے بھائیوں میں آیاتٌ نشانیاں لِلسَّائِلِين سوال کرنے والوں کے لیے حضرت یوسف علیہ السلام اور ان کے بھائیوں کے قصے میں سوال کرنے والوں کے لیے بڑی نشانیاں ہیں بڑی عبرتیں ہیں بڑی حکمتیں ہیں نصیحت کی باتیں ہیں حضرت یوسف کا قصہ لوگوں میں مشہور تھا اور معروف تھا سچی بالکل واضح کھری دو ٹوک باتیں لوگوں میں پوری طرح موجود نہیں تھیں رتب و یابس موجود تھا تو لوگ سوال کرتے تھے کہ یہ قصہ اصل میں کیا ہے اور ایسے ہوا کہ ایسے نہیں ہوا آپ کو پتہ ہے کوئی واقعہ ہو تو بس وہ واقعہ جب زبان زدے عام ہوتا ہے اور وہ لوگ اس کو بیان کرتے ہیں قصہ گو اندر چیزیں شامل کر دیتے ہیں تو پھر وہ قصے کے اندر خیر و شر اور وہ سچ جھوٹ کئی چیزیں اکٹھی ہو جاتی ہیں حضرت یوسف کا قصہ یہ بڑا مشہور تھا اور تو اس میں بھی لوگوں نے بڑی چیزیں شامل کر رکھی تھیں تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ حضرت یوسف کا قصہ بیان کر رہے ہیں سچا اب اس میں جو بات بھی ہوگی وہ اللہ کی طرف سے ہوگی ماضی کی خبر یہ قرآن کی حقانیت کی دلیل بھی ہے اور جو بات ہوگی وہ سچی بھی ہوگی اور اس میں بہت بڑی حکمتیں بھی ہوں گی عبرتیں بھی ہوں گی اور بڑے فوائد ہوں گے بڑے گہرے موتی ہوں گے غور و فکر کرنے کے لیے بڑی بڑی نشانیاں ہوں گی لسائلین سوال کرنے والوں کے لیے جو لوگ حضرت یوسف اور ان کا والد کا ان کے بھائیوں کا قصہ جاننا چاہتے ہیں اس کے بارے میں سوال کرتے ہیں تو ان کے لیے اس میں بڑی حکمتیں ہیں اذ قالوا لیوسف واخوه احب الى ابینا منا ونحن عصبہ اب یہ قصہ پراپر شروع ہو گیا ہے جب انہوں نے کہا کہ انہوں نے حضرت یوسف کے بھائیوں نے جیسے میں نے ذکر کیا تھا کل کہ سیدنا یعقوب علیہ السلام جن کا لقب اسرائیل تھا تو ان کے 12 بیٹے تھے دو بیٹے حضرت یوسف حضرت بنیامین ایک ماں سے اور باقی 10 بیٹے ایک ماں سے جو بڑے تھے یہ دونوں چھوٹے تھے باقی بھائیوں کی بنسبت تو انہی 12 بیٹوں کو اور ان کی اولادوں کو اسرائیل کے بیٹے کہا جاتا ہے بنی اسرائیل کہا جاتا ہے اور میں نے ذکر کیا کہ اسرائیل سیدنا یعقوب علیہ السلام کا لقب ہے قرآن کریم میں آیا ہے یہ لقب کل طعام کان حلا لبنی اسرائیل الا ما حرم اسرائیل علی نفسه من قبل ان تنزل التوراۃ ہر کھانا بنی اسرائیل کے لیے حلال تھا سوائے اس کے جسے اسرائیل نے علیہ السلام نے حضرت یعقوب نے اپنے اوپر حرام کر دیا تھا من قبل ان تنزل التوراۃ تورات کے نازل ہونے سے پہلے تو حضرت یعقوب علیہ السلام کا لقب اسرائیل تھا تو ان کے بیٹے اور ان کی اولادیں آگے ان کو بنی اسرائیل کہتے ہیں یہ ایک لڑی ہے سیدنا ابراہیم علیہ السلام کی حضرت اسحاق ان کے بیٹے حضرت یعقوب اور پھر حضرت یعقوب ان کے بیٹے یوسف وہ نبی ہیں لیکن حضرت یعقوب کے جو باقی بیٹے ہیں وہ نبی تو نہیں ہیں ان کی اور حضرت یوسف کی اولاد کو بنی اسرائیل کہا جاتا ہے علیہم السلام اجمعین میں کہتا ہوں 12 یہ بیٹے تھے حضرت یوسف نبی تھے باقی نبی نہیں تھے
हज़रत यूसुफ़ और इन 11 की औलाद को, इनको और इनकी औलादों को बनी इसराइल कहा जाता है। हज़रत याकूब की औलाद बनी इसराइल। लोग कहते हैं उसके बाद यूसुफ अलैहिस्सलाम की औलाद नहीं चली जो उदा से चला पास। नहीं, ऐसी बात तो नहीं है, सबकी औलाद थी। तो देखिए, 12 कबीले थे मशहूर बनी इसराइल के, 12 कबीले में 12 बेटों की औलाद थी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो बाद में हैं, तो आप देखिए वो कि चश्मे भी 12 बारह। 12 चश्मे निकले, जी और जब उन्होंने आसा मारा जी पत्थर पर, तो 12 चश्मे निकले, 12 रास्ते बने। तो ये 12 खान, तो ये सब बनी इसराइल हैं। ये हज़रत इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद है, इनको बनी इसहाक नहीं कहते, बनी इसराइल कहते हैं, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की मुनासिबत से, उनके लक़ब की मुनासिबत से। और वो जो हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम की दूसरी लड़ी है दूसरे बेटे से, उनको क्या कहते हैं? बनी इस्माइल। उनमें कोई नबी नहीं आया सवाए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, जो एक ही सब नबियों से अफजल हैं और तमाम नबियों के सरदार हैं। अल्लाह की अपनी हिकमतें हैं, अल्लाह के अपने फ़ैसले हैं। जितने नबी आए सैयदना इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बाद, वो या इसहाक अलैहिस्सलाम की औलाद से आए हैं, या हज़रत इस्माइल अलैहिस्सलाम की औलाद से आए हैं, वो एक ही हैं, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तो बाकी सारे वो हज़रत इसहाक के बेटे याकूब, हज़रत इसहाक के और बेटे भी थे, लेकिन याकूब अलैहिस्सलाम जो है वो बनी इसराइल। तो हज़रत यूसुफ़ और उनके भाइयों में, इनके भाइयों के नाम भी मुफस्सिरीन ने जिक्र किए हैं, तो ये 12 थे कुल, हज़रत यूसुफ़ के अलावा 11। हज़रत यूसुफ़ और बिन्यामीन ये छोटे थे, ये एक बीवी से थे, और बाकी 10 भाई दूसरी बीवी से थे, वो बड़े थे। तो अब उन 10 भाइयों ने कहा, इज़ क़ालू, जब उन्होंने कहा, इससे मुराद वो 10 भाई हैं जो बड़े थे, एक माँ से थे, उन्होंने कहा आपस में, ल यूसुफ़ व अख़ूहू, अलबत्ता यूसुफ़ और उसका भाई, यूसुफ़ और उसका भाई से मुराद हज़रत यूसुफ़ और बिन्यामीन। बिन्यामीन। अब हज़रत यूसुफ़ का भाई सिर्फ बिन्यामीन तो नहीं थे, हज़रत यूसुफ़ के भाई तो बाकी भी सारे थे, ये 10। यानी वो जो बिन्यामीन हैं वो माँ बाप दोनों की तरफ से थे, बाकी भाई बाप शरीक थे, सिर्फ माएँ अलग थीं। इस एतबार से उन्होंने बिन्यामीन को हज़रत यूसुफ़ का भाई कहा। जब उन्होंने कहा, अलबत्ता यूसुफ़ और उसका भाई, अहब्बु इला अबीना, ज़्यादा महबूब है हमारे बाप को, मिन्ना, हमसे, हमारे बाप इन दोनों से ज़्यादा प्यार करते हैं, वनहनु उस्बा, हालांकि हम जमात हैं, हम एक मजबूत जमात हैं। उस्बा ऐसी जमात को कहते हैं जो मजबूत हो, जो ताकतवर हो, जो किसी को तकवीत पहुंचा सके। हम एक मजबूत जमात हैं, हम बड़े हैं, हम 10 भाई हैं एक माँ से, तो हमसे ज़्यादा वो यूसुफ और उनके भाई बिन्यामीन से प्यार करते हैं। इन अबाना लफी दलाल मुबीन, बेशक हमारे वालिद अलबत्ता गुमराही में हैं, वाजे वाजे गुमराही में हैं, वाजे गुमराही में हैं से मुराद यहाँ जलालत से मुराद गलती। तो हमारे वालिद सब गलती पर हैं, उनको हजरत यूसुफ और उनके भाई बिन्यामीन से ज़्यादा प्यार नहीं करना चाहिए। हजरत याकूब हजरत यूसुफ और बिन्यामीन से ज़्यादा प्यार क्यों करते थे? सीधी सी बात है, वो छोटे थे, छोटों से ज़्यादा प्यार होता है, बाकी भाई बड़े थे। आम तौर पे जब बहन भाई सगे होते हैं तो ये चीज़ महसूस नहीं होती, जब वो माएँ मुख्तलिफ हो जाती हैं, माओ में सुकून होती हैं, वो एक दूसरे की बातें बार दफ़ा महसूस हो जाती हैं, तो उनके दिल में ये बात आई कि वो हमें कम प्यार करते हैं, उनको ज़्यादा प्यार करते हैं, वो छोटे थे। नंबर दो, जब हज़रत याकूब, फिर जो अल्लाह के नेक बंदे होते हैं, अल्लाह के चुने हुए बंदे होते हैं, तो ये नहीं होता कि बड़े होकर नेकी और ये चीज़ें खुलती हैं, वो कई निशानियाँ, कई चीज़ें वो बचपन में सामने आना शुरू हो जाती हैं। कहते हैं होनहार बिरवा के चिकने चिकने पात, तो वो चीज़ें, मसलन कोई बच्चा बड़ा ज़हीन हो, बचपन से उसके सलाहियतें जो हैं सामने आना शुरू हो जाती हैं। और एक फितरी बात है
कि जो हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम की खूबसूरती वो एक ज़र्बुल मसल, और हज़रत यूसुफ़ अलैहिस्सलाम सिर्फ ज़ाहरी खूबसूरती नहीं, फिर ख्वाब भी उनका और उनकी फजीलत, उनका मकाम। आप देखें जो नसब हज़रत यूसुफ़ का है वो नसब तो शायद दुनिया में किसी को नसीब हुआ हो कि बाप भी नबी, दादा भी नबी, परदादा भी नबी, और नबी भी जलीलुल क़दर पे हज़रत इब्राहिम जैसा परदादा। ये नहीं था कि हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बेटों में फ़र्क करते थे, बच्चों औलाद में फ़र्क नहीं करना चाहिए, ये तो आम बात है। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम तो जलीलुल क़दर पैगंबर हैं, अल्लाह के चुने हुए, और नबी तो फ़र्क नहीं करते औलाद में। तो ये औलाद को दिल में वसवसा आया दूसरी बीवी की औलाद होने, दूसरी माँ की औलाद होने की वजह से, कि जैसे भी ये कोई ऐसी एक मोहब्बत थी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की हज़रत यूसुफ़ से भी और बिन्यामीन से भी, दूसरी बीवी की औलाद होने की वजह से, छोटी होने की वजह से भी, और इनके तो ये चीज़ ऐसी नहीं होती जिस पर इतराज़ किया जाए। कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं जो जिसका ताल्लुक दिल के साथ होता है, यानी इंसान बकायदा प्लान के साथ एक मामला नहीं करता। देखें किसी की औलाद हो, औलाद में एक बेटा जो है, एक बच्चा वो ज़्यादा ज़हीन हो, हर चीज़ में आगे आगे हो, दूसरा कोई डल हो, कम मेहनत करता हो, तो माँ बाप फ़र्क नहीं करते, लेकिन जो ज़्यादा ज़हीन होगा, ज़्यादा सलाहियत वाला होगा, उसकी तरफ रुझान हो जाता है माँ बाप का। अगरचे अक्लमंद माँ बाप वहाँ भी बैलेंस करने की कोशिश करते हैं पूरी, और नबियों से बढ़कर दीनी अक़ल और दुनियावी अक़ल रखने वाला कौन होगा। हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम भी इन सब चीज़ों का ख़ास ध्यान रखते थे, लेकिन जिसके दिल में वसवसा आ जाए, शको शुबा आ जाए, शिकवा आ जाए, तो वो आ जाता है। लेकिन इस तमाम बातों से तो यही जाहिर होता है कि उस अकेलेपन का जज्बा है उस दौर में भी, वो तो हमेशा से ही, देखिए अल्लाह ने एक आजमाइश रखी है, वो हमेशा से ही होती है। ये तो हज़रत यानी यूसुफ़ और बाकी भाइयों की वालदाएँ हैं, हज़रत इब्राहिम की हज़रत सारा, हज़रत हाजरा में आप देखिए तो उनमें भी चीज़ें मौजूद थी। हज़रत इब्राहिम को, हज़रत हाजरा को मक्का मुकरमा में अल्लाह के हुक्म के मुताबिक उनको ले जाना पड़ा। इस वहाँ उनको मक्का ले जाने में, हज़रत सारा को अपने पास रखने में, ये अल्लाह का हुक्म था, लेकिन इसके पीछे कुछ ये खिलाफत भी थे। हालांकि हज़रत सारा के यहाँ जब औलाद नहीं हो रही थी तो उन्होंने अपनी लौंडी हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को हिबा की थी अब खुद, लेकिन जब उनकी तरफ से औलाद हो गई तो ऐसी चीज़ें फिर वो हो जाती हैं। ये अल्लाह ने दुनिया के अंदर आजमाइशें रखी हैं, अगर आजमाइशें ना हों तो फिर तो इम्तिहान ना हो ना, इम्तिहान तो आजमाइश से होता है। तो अब आजमाइश के साथ अब अल्लाह ने कुछ चीज़ें आजमाइश रखी हैं, तो अल्लाह ने अब दुनिया का एक निज़ाम चलाया है, अब औरतें के ये सिलसिला होना नहीं चाहिए सौकन का, अल्लाह ने रखा है, और इसके अंदर अल्लाह की हिकमतें हैं, बहुत बड़ी बड़ी हिकमतें हैं जी। मर्द ज़्यादा से शादी कर लेता है, औरतें ज़्यादा से शादी नहीं कर सकती, अल्लाह की इसमें, ये हमारा मौजू नहीं है, अल्लाह की इसमें बहुत बड़ी बड़ी हिकमतें हैं, लेकिन आजमाइश भी है साथ। तो अब अल्लाह की जो हिकमतें हैं तो वो ज़्यादा हैं, आजमाइश भी है, और आजमाइश अल्लाह ने जान कर रखी है ताकि खरे खोटे का पता लगे, कौन इस आजमाइश में कामयाब ठहरता है। तो ये बात वाज़े रहे, देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हैं, आपकी अज़वाज मुतहरात थी, आपको हज़रत आयशा से ज़्यादा मोहब्बत थी, हज़रत आयशा की कुछ ऐसी खसूसियात थी, एक तो अल्लाह ताला ने वाहिद बीवी आपको दी जो कुंवारी थी, तो उसके अलावा उनकी खसूसियात थी, उनकी जहानत, उनकी फतानत, खूबसूरती और चीज़ें, आप ज़ाहरी तौर पर आप फ़र्क नहीं करते थे, अमलन फ़र्क नहीं करते थे, लेकिन एक दिली में ऐलान होता है जिस पर कंट्रोल नहीं होता। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे, अल्लाहुम्मा हादा कसमी फ़ीमा अम्लिकु फ़ला तलुमनी फ़ीमा तम्लिकु वला अम्लिक, ऐ अल्लाह मैं तो जो इख्तियार रखता हूँ, जो मेरे पास जो ज़ाहरी मैं मामला कर सकता हूँ, कोई फ़र्क नहीं करता किसी भी में, मैंने तकसीम कर रखी है, ये मेरे इख्तियार के मुताबिक ये तकसीम है। ऐ अल्लाह कुछ चीज़ें ऐसी जिसका इख्तियार मैं भी नहीं रखता,
उस पर मुझे मुलामत ना करना, यानी दिली में लान अगर किसी की तरफ ज्यादा हो जाए तो इसी तरह मामला औलाद का है। देखें हज़रत खदीजा उनसे ज्यादा ताल्लुक था और उनकी खिदमात की वजह से। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मुझे हज़रत खदीजा भी बड़ी गैरत आती थी, हालांकि हज़रत खदीजा वो बड़ी थी और हज़रत आयशा से यानी आप समझिए कि बहुत छोटी थी। हज़रत खदीजा फौत हो गए, हज़रत आयशा से भी शादी भी नहीं हुई थी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, औलाद भी सारी उनसे। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उन्हें याद रखते थे उनकी खिदमात की वजह से, और उनकी सहेलियों को तोहफे तहफ़ भेजते रहते उनसे हज़रत खदीजा से ताल्लुक़ की वजह से। हज़रत आयशा को इस पर रश्क आता, हज़रत खदीजा पर गैरत भी आती। तो हज़रत याकूब का हज़रत यूसुफ़ से ज़्यादा ताल्लुक़ होगा, मिलान होगा, इसमें कोई अजीब बात नहीं। हज़रत यूसुफ़ की सिफात ज़ाहिरी खूबसूरती और उनकी जो सिफात हैं और वो जो उनका मकाम और ये चीज़ें बचपन से ज़ाहिर हो जाती हैं हज़रत बिन्यामीन के अंदर। और फिर सबसे बड़ी चीज़ छोटा होना, कि इतनी वाजह बात है हर बंदे को समझ आती है, लेकिन बहरहाल ये जब दो बीवी की औलाद होती है उसमें इस किस्म के मसाइल पैदा होते हैं। और ये तो वो जो बड़े भाई थे सारे, वो हालांकि नबी की औलाद हैं और नबी की औलाद में यानी हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की और उनकी बीवियां भी बहुत नेक थी, उनकी तरबियत थी, लेकिन इसके बावजूद जहाँ ज़्यादा ईमान हो और ज़्यादा नेकी हो वहाँ शैतान की कोशिश ज़्यादा होती है फितना फसाद डालने की। महफूज तो कोई भी नहीं है। हज़रत यूसुफ़ के भाइयों ने कहा कि यूसुफ और उसका भाई हमारे बाप को ज़्यादा महबूब है हमसे, हालांकि हम जमात हैं, हम मजबूत जमात हैं, हम तादाद में भी ज़्यादा हैं, हमारी उम्र भी ज़्यादा है, हम ताकतवर भी हैं, वो हैं भी थोड़े हैं भी छोटे। अभी तो वो बाप की अभी तो वो सही तरह से भाई भी नहीं कर सकते। ये बात करते हुए वो ये भूल गए कि बाप को मोहब्बत इसलिए नहीं होती कौन ज़्यादा बड़ा बेटा है और कौन ज़्यादा जो है वो मेरी हमायत कर सकता है। कुछ चीज़ें फितरी होती हैं, उसके अंदर ये नहीं होता कि कौन बड़ी उम्र का है और कौन छोटी उम्र का है। छोटी उम्र के औलाद से ज़्यादा मोहब्बत हो जाती है, ज़्यादा मिलान हो जाता है। तो कहने लगे फ़ायदा तो हम ज़्यादा पहुंचा सकते हैं बाप को, हमारा बाप वाज़े गलती पर है। फिर कहने लगे उख्तुलु यूसुफ़ अभी तरहू। देखिए जब ये सुतेलेपन वगैरह के इख्तलाफ आ जाएं, वसवसे आ जाएं, अब वो कह रहे हैं बाप गलती पर रहा, हालांकि बाप तो नबी था, तो ये चीज़ भी माले नज़र ना रही। और तो फिर देखिए इसकी वजह से फिर उनको ज़्यादा वो मुखालफत में गए और फिर ज़्यादा मसाइल का सामना हुआ। तो क्या कहने लगे उख्तुलु यूसुफ अव इतरहूहु अर्दन यखलु लकुम वजहु अबीकुम। कत्ल कर दो यूसुफ को, अब इतरहूहु या फेंक दो उसको अर्दन किसी ऐसी जगह पर, यखलु लकुम खाली हो जाएगा तुम्हारे लिए। यखलु असल में यखलू है, वाव है, वाव गिर गया है क्योंकि ये पीछे फेल अमर है उख्तुलु अव इतरहूहु, ये उसका जवाब है, फेल अमर का जवाब, उस पर जज़्म आ जाती है। तो वो कहने लगे कि यूसुफ़ को कत्ल कर दो या उसको किसी ऐसी ज़मीन में फेंक दो, यखलू लकुम वजहु अबीकुम खाली हो जाएगा तुम्हारे लिए, वजहु अबीकुम तुम्हारे बाप का चेहरा, यानी तुम्हारा बाप तुमसे ज़्यादा वो यूसुफ़ से मोहब्बत करता है, उससे प्यार करता है, तो जब यूसुफ़ होंगे ही नहीं तो वो अब उनका प्यार हमारी तरफ लौट आएगा, उनकी तवज्जो हमारी तरफ लौट आएगी। वतकूनु मिन बादिही कौमन सालिहीन, और तुम हो जाना इसके बाद कौमन सालिहीन नेक कौम। वो कहने लगे अब इसका हल यही है, ज़्यादा उनके दिल में हसद और मुखालफत पैदा हुई, वो कहने लगे हल यही है कि यूसुफ को कत्ल ही कर दो या किसी दूर दराज किसी ऐसी जगह पर फेंकाओ कि वो वापस ना आ सके। तो इसका फ़ायदा ये होगा कि
ना रहेगा बांस ना बजेगी बांसुरी, ना यूसुफ होंगे ना बाप की तवज्जो उधर होगी, बाप की तवज्जो तुम्हारी तरफ आ जाएगी। हालांकि तरीका ये होता है, अगर ऐसी सूरत हो तो बच्चे ज़्यादा नेकी करें, ज़्यादा ऐसे काम करें कि बाप की तवज्जो और बाप की मोहब्बत मिले। तो एक किसी की तवज्जो और किसी की टेंशन लेने का एक पॉजिटिव तरीका होता है, एक नेगेटिव तरीका होता है। यानी देखिए, बाज़ दफ़ा स्टूडेंट्स होते हैं कि जी हमने टीचर्स की नज़रों में ज़्यादा अच्छा बनना है, बच्चे होते हैं हमने माँ बाप की नज़रों में ज़्यादा अच्छा बनना है। एक उसका पॉजिटिव तरीका है और एक नेगेटिव तरीका है। चाहे सो रहे हैं, कोई जगा दे, एक पॉजिटिव तरीका होता है और एक नेगेटिव तरीका होता है। पॉजिटिव क्या है कि आप मेहनत करें, आप ऐसा काम करें कि आपको खुद ब खुद मकाम मिलेगा, लोगों की तवज्जो खुद ब खुद आपकी तरफ होगी। आप मेहनत करें, अच्छे नंबर हासिल करें, गोल्ड मेडल लें। दूसरा तरीका ये है कि वो जिसके बारे में ख़तरा है कि वो मेरा मुकाबला करेगा, वो सेकंड आता है या वो फर्स्ट आता है, मैं सेकंड आता हूँ, अब मुझे उससे आगे बढ़ना है। एक तरीका तो ये है कि मेहनत करके बंदा आगे बढ़ जाए। दूसरा तरीका क्या है कि बंदा उसको रास्ते से हटाने की कोशिश करे। वो आसान लगता है लोगों को, लेकिन ये नेगेटिव तरीके का है। कितना मनफी तरीका है ये। यानी कोशिश ये की जाए कि वो ना पढ़ पाए, ताकि वो जो है ना मेरा मुकाबला ना कर सके, मैं जो है ना वो भाई। उसका सही तरीका है, मुस्बत तरीका है कि आप मेहनत ज़्यादा करें, और मेहनत के बावजूद भी अगर वो आगे बढ़ गया तो कोई बात नहीं। हसद शामिल हो जाता। देखिए, एक होता रश्क और एक होता हसद। रश्क में क्या है कि फलां को ये चीज़ मिली है, जब उसको मिली है मुझे भी मिल जाए, ये तो पॉजिटिव चीज़ है। एक होता है हसद। हसद में ये होता है कि उससे छिन जाए, ये मनफी चीज़ है और ये बहुत नुकसान देती है इंसान को। इससे सिर्फ दिल के अंदर मनफी जज्बात पैदा नहीं होते, इसके असरात इंसान के आमाल पर और इंसान की दूसरे के बारे में साजिशों पर और इन चीज़ों पर होते हैं। कायदा इसका असर होता है अमली। बात जो है वो यानी मुखालफत, नुकसान पहुंचाना, कत्ल वगैरह तक जा पहुंचती है। कत्ल की बातें हो रही हैं भाई के बारे में। तो कहने लगे कि अगर बाप की तवज्जो लेनी है तो कोई कारनामा, कोई मेहनत करने की बजाय आसान तरीका है कि वो उस भाई को ही है वो नज़र से दूर कर दो। तो बाप की तवज्जो, बाप की जब वो नहीं होगा तो बाप मजबूरन तुम्हारी तरफ ही उसे तवज्जो करनी पड़ेगी। नबूवत के लिए 40 साल की वक्त मुकर्रर है, या 40 साल से पहले भी नबूवत दी गई, वल्लाहु आलम। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को 40 साल की उम्र में नबूवत मिली है, तो किसी नबी को इससे पहले भी मिली है, या वल्लाहु आलम। तो उन्होंने मनफी तरीका इख्तियार करने की कोशिश की। और देखिए, अब वो नबी की औलाद थे, उनके अंदर मनफी बात आई, वसवसे आए शैतान की तरफ से, लेकिन दिल में ये था कि हम बुरा काम कर रहे हैं, भाई को कत्ल कर दें या भाई को दूर कहीं फेंक आएं। दिल में आया कि जी बुरा काम कर रहे हैं। दिल को क्या समझाया शैतान ने, दिल में बात डाली कि तुम जो है वो गुनाह कर रहे हो, तुम तो नेक माँ बाप की औलाद हो, तुम्हारे बाप भी नबी, दादा भी नबी, परदादा भी नबी, तो किस तुम खानदान की औलाद हो। तो कहने लगे कि ये हम गुनाह कर रहे हैं, लेकिन चलो इसका मदावा कर लेंगे। मदावा क्या कर लेंगे कि बस हम एक दफ़ा ये अपने मकसद में कामयाब हो जाएं, अपने मनफी जो नेगेटिव जो उनका एक उसमें हम कामयाब हो जाएं, बाद में हम जो है ना तौबा कर लेंगे, बाद में नेक हो जाएंगे, आइंदा अल्लाह को इताअत से राज़ी कर लेंगे। और तो ये शैतान का बहुत बड़ा वसवसा। देखिए, यही उनके दिल में गोया कि ख्याल था हम गलत कर रहे हैं। तो उन्होंने उसका जवाब अपने आप को ये समझाया कि हम गलत कर रहे हैं तो चलो गलत कर लेते हैं, बाद में तौबा कर लेंगे, बाद में नेकी कर लेंगे, नमाज़ें ज़्यादा पढ़ लेंगे, ज़्यादा सदका कर लेंगे, अल्लाह को ज़्यादा राज़ी कर लेंगे। ये शैतानी वसवसा है, बिल्कुल पक्का ठक्का शैतानी वसवसा। सही क्या था भाई, अगर आप गलत एक काम करने लगे हैं तो ये शैतानी वसवसा है कि मैं अभी तो गलती कर लूँ, बाद में ठीक हो जाऊँगा,
तुम्हें क्या पता तुम अगर इरादा कर लो गलती का तो तुम्हें मोहलत मिले कि ना मिले आगे। अगर तुम गलती कर बैठो, गलती करने के बाद गलती गलती को खींचती है, एक गुनाह के बाद इंसान से 2 गुना मजीद होते हैं, 4 गुना मजीद होते हैं, फिर तौबा की तौफीक अल्लाह की तरफ से मिलती है। इंसान प्रोग्राम बनाता रहता है, तौबा की तौफीक नहीं मिलती, फिर इंसान कहते मैं तौबा कर लूंगा, क्या पता तौबा के लिए इंसान जिंदा भी रहेगा कि नहीं रहेगा। दिल तो अल्लाह के हाथ में है। हमारे यहाँ भी लोग कहते हैं जी अभी तो जवानी की उम्र है, तो अभी तो जो है ना नमाज नहीं पढ़ी जाती, अभी तो नेकी नहीं की जाती, चलो बुढ़ापे में नेकी कर लेंगे। ये देखिए इसमें और ये अदर यूसुफ के भाइयों की जो बात है, क्या फ़र्क है इसमें। व तकूनु मिन बादिही कौमन सालिहीन, ये बात तो आज यानी हर बंदा इस सोच के साथ गुनाह करता है कि चलो अभी गुनाह कर लेते हैं, बाद में तौबा कर लेंगे, बाद में नेक हो जाएंगे, बाद में सदका कर लेंगे, अल्लाह से माफ़ी मांग लेंगे, अल्लाह गफूर रहीम, अल्लाह माफ़ कर देंगे। सवाल ये है कि आपको माफ़ी मांगने की तौफीक मिलेगी कि नहीं मिलेगी। वो दिल में माफ़ी के जज्बा कौन डालेगा, वो जो अल्लाह का खौफ है जो आपको माफ़ी पर मजबूर करेगा, वो खौफ तो आपके अंदर है नहीं। कैसे पता लगा नहीं है? अगर अल्लाह का खौफ हो, जिस खौफ की वजह से देखिए अब नबियों की औलाद थी, डर तो था, लेकिन वो डर ऐसा नहीं था, देखिए अल्लाह का ऐसा डर जो इंसान को गुनाह से बाज रख सके। अगर ये हकीकी डर होता अल्लाह ताला का, वो कभी ये गुनाह ना करते। अब शैतान एक तरफ उनको कह रहा है हाँ आप नेक भी हो, आप नेक माँ बाप की औलाद हो, आप डर भी रहे हो अल्लाह ताला से, अब बाद में नेक हो जाना, अभी ये काम कर गुजरो, ये अल्लाह का डर नहीं है, ये कोई नेकी नहीं है। अभी मैं जो है ना अमल कर लेता हूँ, बड़े होकर मैं नेक हो जाऊंगा, अभी नमाजें नहीं पढ़ जाती, बड़े होकर नमाजें पढ़ लूंगा, अभी इल्म नहीं सीखा जाता दीन का, बड़े होकर दीन सीख लूंगा, शादी से पहले नहीं होता ये काम शादी के बाद कर लूंगा। सारे वसवसे हैं शैतान के। काम वही होता है जो इंसान फौरी करता है। नेकी तो ना किसी से कहेंगे जी सदका करना चाहिए, नेकी करनी चाहिए, चलो बाद में कर लेंगे, वो बात कभी भी नहीं आती। फिर नेकी अगर करनी है तो फौरी करनी होगी। नेकी में जल्दी करना, इससे नेकी बाकी रह जाती है। जो बंदा ये कहता है ना मैं बाद में नेकी कर लूंगा, वो बाद में नेकी नहीं कर पाता। टाइम मिलेगा ना, मेरी इसमें भी हुई बात। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में उन्होंने क्या फरमाया, वा उमिर तो अन अकूना अव्वल अल मुस्लिमीन, वो क्या है ला शरीक ला व बिदालिक उमिर तो वा अना अव्वल अल मुस्लिमीन। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया मुझे इसी का हुक्म दिया गया है और मैं पहला मुसलमान हूँ। नबी नेकी करने में जल्दी करते थे, पेश पेश होते थे, ये नहीं कहते थे दूसरे करेंगे तो हम भी कर लेंगे। तो ये बहुत बड़ा वसवसा है शैतान का, बहुत बड़ा हरबा है शैतान का। इंसान धोखे में आ जाता है जी, मुझे तो अल्लाह का डर है, मुझे डर लग रहा है गुनाह करते हुए, लेकिन चलो बस ये कर लेते हैं फिर बाद में इस्लाह हो जाएगी। तो अगर अगर अल्लाह का डर आपको इस गुनाह से नहीं रोक सका तो आगे भी नहीं रोक सकेगा। तो इसको तो डर आपके अंदर है नहीं, बस आपको धोखा है जी। गफलत जब आपको होती है उसका भी इसमें ही रोल आता है ना, कि गफलत का एक ऐसा मुकाम आता है कि इंसान सोचता भी नहीं, उस तरफ ही जाता है कि अल्लाह ताला का अजाब है इस काम को करके, वो यानी उस सोच को भी नहीं एंटरटेन करता कि ऐसी सोचें। देखिए इंसान जब नेक काम करता है, मुसलमान होता है, गुनाह करता है, तो गुनाह करते वक्त इंसान के जहन में आता है कि ये सजा हो सकती है, ये हो सकता है, वो हो सकता है, लेकिन इंसान जो है ना वो बस अपने आप अपने जहन से ऐसे ख्यालों को दूर करने की कोशिश करता है। अगर मैं डरता रहा फिर तो मैं ये काम नहीं कर सकूंगा। मसलन अब किसी ने रिश्वत लेनी है, किसी ने बड़ा कोई धोखा करना है किसी, तो वो यही कहेगा कि मैं अभी कर लेता हूँ बाद में नहीं हो जाऊँगा। दिल में ख्याल आता है कि चोरी करना गलत बात है, ये मिलावट गलत बात है, ये फलां अमल गलत बात है, तो यही चीज़ चीज़ें इनमें आती है, बाद में नेक हो जाएंगे।
अगर आपने नेकी करनी है, गुनाह से बचना है तो फौरी बचना है, बाद बाद का तो फिर वो बात कभी नहीं आती। वो कहते हैं कल कभी नहीं आता, तो ऐसा कल कभी नहीं आता कि मैं कल तौबा कर लूँगा। जो तौबा करनी है, जो इस्लाह करनी है, जो गुनाह से बचना है, वो आज बचना है। देखिए वो जिस वो एक शख्स था, उसने गुनाह का इरादा किया अपनी चचा की बेटी के साथ, लेकिन अल्लाह से डर कर उसने छोड़ दिया, तो अल्लाह ने वो गार का जो है वो पत्थर हटा दिया। वो भी सोच सकता था कि मैं भी गुनाह कर लेता हूँ, बाद में तौबा कर लूँगा। नहीं, जब अल्लाह ने उसके दिल में डाली ये बात कि मैंने ये गुनाह नहीं करना, उसकी मजबूरी से फ़ायदा नहीं उठाना, तो उसने उसी वक्त छोड़ा। तो नेकी ये है कि आपके दिल में ख्याल आए नेकी करने का कर गुजरें, बुराई से रुकने का ख्याल आए तो फौरन छोड़िए। ये कि मैं कल करूँगा, वो ऐसी कल फिर आती नहीं है, अल्लाह माफ़ करे। तो ये शैतान का वसवसा है। वतकूनू मिन बादिही क़ौमन सालिहीन, इसको हमेशा ज़हन में रखिएगा। हज़रत यूसुफ़ के भाइयों को, जो नबियों की औलाद थी, शैतान ने इस वसवसे से उनको बहकाया और हज़रत यूसुफ़ के बारे में चाल चलने पर मजबूर किया। قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين, कहा एक कहने वाले ने उनमें से, لا تقتلوا يوسف, यूसुफ को कत्ल ना करो, وألقوه في غيابة الجب, और डाल दो उसको, في غيابة الجب, कुएं की गहराई में। जुब कुआं और गयाबा यह गहराई को, तह को कहते हैं, कुएं की गहराई में डाल दो। यल्तकितहु बादु सय्यारा, उठा लेगा इसको बाज काफले वाले। सय्यारा काफला, सय्यारा बहुत चलने वाला, सारा यसीरू का मतलब चलना होता है, तो उससे सय्यारा बहुत चलने वाले, जो ज़्यादा सफ़र करते हैं, ज़्यादा चलते हैं काफले, तो काफले वालों को सय्यारा कहते हैं। आज गाड़ी को भी सय्यारा कह देते हैं, यहाँ इससे मुराद काफ़ले वाले हैं। तो काफ़ले वाले उठा लेंगे। यल्तकितहु लुक्ता से है, लुक्ता किसको कहते हैं अरबी ज़बान में, लुक्ता कहते हैं अगर किसी को गुमशुदा चीज़ मिल जाए उसको लुक्ता कहते हैं। तो यल्तकितहु हज़रत यूसुफ को वो बाज़ काफ़ले वाले उठा लेंगे, इन कुंतुम फ़ाइलीन, अगर तुमने कुछ करना ही है तो, अगर तुमने करना ही है तो फिर ये काम कर लो। कुछ ने कहा कत्ल कर दो, कुछ ने कहा दूर दराज फेंक आओ, तो वो एक उनमें से कहने लगा कि कत्ल ना करो, किसी कुएं में फेंक दो, कुएं की गहराई में फेंक दो। कुआं खुद गहरा होता है, तो गयाबतिल जुब से मुराद है कि ज़्यादा गहरा कुआं। वैसे ही कुआं इतना गहरा होता कि जल्दी नज़र नहीं पड़ती कि नीचे पानी में क्या है, और फिर वो ज़्यादा गहरा हो तो ज़्यादा महसूस नहीं होगा कि नीचे क्या है। जब ये इतना गहरा होगा तो फिर बाज़ काफ़ले वाले कैसे उनको तलाश कर लेंगे। काफ़ले वाले वो कुओं पर जाते थे पानी के लिए, डोल, जब वो डोल डालेंगे तो वो वहाँ से वो हज़रत यूसुफ़ डोल को खींचेंगे और तो उनको पता लग जाएगा, तो वो ऊपर उनको ले आएंगे। तो एक ने ये तजवीज़ दी कि कत्ल ना करो, कुएं में डाल दो, कुएं में बचने के इम्कान हैं, लेकिन वो काफ़ले वाले गुलाम बना कर ले जाएंगे और बाप खाली हो जाएगा, हमारा मकसद पूरा हो जाएगा, तो कत्ल ना करो। अब कत्ल करना ये भी जुर्म है और कुएं में डालना ये भी जुर्म है, लेकिन चलो ये भी गनीमत है कि एक जुर्म बड़ा होता है, एक जुर्म छोटा होता है। बाज ने कत्ल का मशवरा दिया, बाज ने दूर दराज फेंकने का मशवरा दिया, तो एक ने मशवरा दिया कुएं में डाल दो। अस्सलामुअलैकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सर, कुएं में तो पानी होता है ना, तो जी ये नहीं आया कि वो डूब जाएंगे? नहीं नहीं, उनके जहन में यही था कि ये कत्ल करने, यानी जिसने मशवरा दिया कुएं में डाल दो, तो उसने कहा कत्ल ना करो कुएं में डाल दो, यानी मुराद था ऐसे कुएं में डालेंगे जिसमें ज्यादा पानी ना हो। कुएं में आम तौर पर ज़्यादा पानी नहीं होता। देखिए कुआं क्या होता है, ऐसे में हमारे यहाँ या आजकल कुएं वगैरह शहर वगैरह में कम होते हैं, कुएं में असल में ज़्यादा गहरा पानी नहीं होता, उसमें एक पानी का लेवल होता है,
वो जब पानी खत्म हो जाता है तो वो साइडों से रिस रिस कर पानी पानी अपनी जो है वो सतह बरकरार रखता है, तो वो मिट्टी से रिस रिस कर दोबारा वो अपनी अपनी सतह बरकरार कर लेता है। तो कुएं में पानी बहुत ज़्यादा गहरा नहीं होता कि वो 10 फुट गहरा हो 20 फुट गहरा हो, वो पानी इतना होता है कि वो कई फुट गहरा होता है, लेकिन ज़रूरी नहीं कि वो इंसान उसमें डूब ही जाए, अगर कोई गिरे तो डूब ही जाए। लेकिन तो उनका ख्याल ये था कि कत्ल नहीं करते, कुएं में डाल देते हैं, तो कुएं में वो इतना पानी नहीं होगा कि वो डूब जाएं, तो वो कुएं से निकल नहीं सकेंगे, इल्ला ये कि कोई काफले वाला आए और काफले वाला डोल लटकाएगा तो वो खींच लेंगे तो यूसुफ को ऊपर। वल्लाहु आलम। उन्होंने कहा अगर जी पहले जो कुएं उस वक्त में होते थे उसमें एक खास गहराई में जाल भी लगा होता था, तो बहरहाल वो ऐसे कुएं में डालना है जिसमें से यूसुफ खुद ना निकल सके, अगर खुद निकलेंगे तो वो फौरी निकल कर फिर बाप के पास आ जाएंगे। उनका ख्याल ये था कि ऐसा कुआं हो जिससे खुद ना निकल सकें, कोई काफले वाले तलाश करें, जब काफले वाले तलाश करेंगे तो लोग उस जमाने में अगवा कर लेते थे, तो काफले वाले अगवा करेंगे वो कहेंगे कि ये गुलाम है तो साथ ले जाएंगे उसको। ऐसा ही हुआ बाद में। अगर कुछ करना है तो ये कर लो, इसमें कम से कम कत्ल नहीं होगा तो ये कर लो, ये भी जुर्म था ये भी गुनाह था। बहरहाल लेकिन बहरहाल ये पहले से कम था। अब उन्होंने ये प्लान बनाया, अब बाप के पास आ गए। कालू या अबाना मालक ला तमन्ना अला यूसुफ व इन्ना लहू लनासिहून। वो कहने लगे ऐ हमारे अब्बा जान मालक आपको क्या है, ला तमन्ना नहीं आप तमन्ना एतबार करते हैं हम पर, अला यूसुफ यूसुफ के यूसुफ पर, व इन्ना लहू लनासिहून और बेशक हम उसके लिए अलबत्ता खैर ख्वाह हैं। ला तमन्ना, तमन्ना असल में तमनुना है, मैं जिक्र कर रहा था कि तमन्ना, ये तमन्ना आप देखिए इसमें मीम है और आगे नून है, और मीम और नून के दरमियान एक गोल दायरा लगा हुआ है, इस गोल दायरे को कहते हैं इशमाम। क्या कहते हैं? इशमाम। इशमाम का मतलब क्या होता है? शम का मतलब अरबी जबान में सूंघना होता है, सूंघना। इश्माम, इश्माम कहते हैं कि ऐसी चीज़ जो बाकायदा अदा तो ना की जाए लेकिन वो जाहिर हो जाए। देखें हम जब कोई चीज़ को सूंघते हैं, सूंघने से हम वो चीज़ खाते नहीं हैं लेकिन सूंघने से हमें थोड़ा सा अंदाज़ा हो जाता है। सूंघने से एक चीज़ की खुशबू अच्छी है तो हम कहते हैं बड़ा मज़ेदार खाना है, बड़ी मज़ेदार चीज़ है, हमें खुशबू से अंदाज़ा हो जाता है। बदबू, किसी बदबूदार चीज़ से हमें अंदाज़ा हो जाता है ये चीज़ कड़वी है, ये चीज़ बदबूदार है, ये चीज़ ऐसी है। तो सूंघने से वो गोया कि इंसान चीज़ वो इस्तेमाल नहीं कर रहा होता, खा नहीं रहा होता, लेकिन इंसान को सूंघने से उसके अच्छे बुरे का पता लग जाता है सूंघने से। तो इश्माम, इश्माम का मतलब ये है, असल में यहाँ दो नून थे, असल लफ्ज़ है तमनु और ना, तजदीद मैं बता रहा हूँ ना, असल है तमनु और ना। तो तमनु ये कौन सा सीगा है? ये सातवां सीगा है फ़ेल मुज़ारे का, तफ़ालू के वजन पर, तमनु और ना, ला तमनु ना। तो अमीना या अमनु किसी को किसी को अमीन समझना, किसी पर एतमाद करना, तो इसके लिए लफ्ज़ तमनु अरबी ज़बान में आता है। तो बेटे आए बाप से कहने लगे अब्बा जान आप यूसुफ को हमारे साथ भेज दें, आप यूसुफ के बारे में हम पे एतमाद नहीं करते, हम यूसुफ के भाई हैं बड़े, तो हम यूसुफ को, हम पिकनिक पे जा रहे हैं, हम यूसुफ को साथ लेके जाएंगे और हम इसको ऐश करवाएंगे। तो तमनु ना है, ला नहीं, तमनु आप अमीन समझते, एतबार करते, ना हम पर। तो ये दोनों नून मिलकर असल में तमनु ना बन गया, तमनु ना, और फिर ये नून का दूसरे नून के अंदर इदगाम हो गया तो ये एक नून रह गया और इस पे शद आ गई। अब जब ये एक नून रह गया, शद आ गई, तो रह गया ला तमन्ना। अब ला तमन्ना को इस तरह पढ़ना नहीं है, इसको कैसे पढ़ना है? इसको इश्माम के साथ पढ़ना है। इश्माम में क्या होता है, आप अदायगी नहीं, यानी वो नून पढ़ना नहीं है लेकिन नून की बू देनी है,
जैसे आपने चीज खानी तो नहीं है, सूंघ कर आपको अंदाजा हो जाएगा। इश्मान का मतलब है आपने ये जो पहला नून है वो जो दूसरे नून में इदगाम हो गया है, उस नून को पढ़ना तो नहीं है, लाता मनूना नहीं पढ़ना, लेकिन पढ़ना लाता मन्ना, लेकिन ऐसे पढ़ना है कि पता लगेगा यहाँ एक नून है जिस पे पेश थी, एक और नून भी है, तो इसको ऐसे पढ़ना है कि होंठ गोल करने, लाता मन्ना, इस होंठ गोल करने से अंदाजा होगा असल में लाता मनूना है। इसको कहते हैं अरबी जबान में इश्माम। तो ये जो लफ्स है लातमन्ना, ये बग़ैर इश्माम के पढ़ना सही नहीं है। हम जो रवायत हफ्स पढ़ते हैं, इस रवायत हफ्स में इसकी यही अदायगी साबित है। कुरान करीम सिर्फ मुसहफ से देख कर पढ़ा नहीं जा सकता, इसमें कई ऐसी चीज़ें हैं जो उस्ताद के बताने से पता लगती हैं, जैसे मैंने आपके सामने वजाहत की। ये निशान इसका है, ये कुरान में एक ही मिसाल है इश्माम की हमारी रवायत हफ्स में, दूसरी रवायतों में मुतवातर किरात में और भी इसकी मिसालें हैं, रवायत हफ्स में एक ही मिसाल है, जैसे हमारी रवायत हफ्स में इमाला की एक ही मिसाल है मजरेहा, तो इसी तरह इश्माम की भी ये एक मिसाल है। तो वैसे समझ आ गई आपको, असल में ये लाता मानूना है। तो लाता मानना कोई बंदा सुन रहा होगा, सुनने वाले को अंदाज़ा नहीं होगा, लेकिन जो देख रहा होगा देखने वाले को अंदाज़ा हो जाएगा कि पढ़ने वाले ने होंठ गोल किए हैं। इस होंठ गोल करने को कहते हैं कि लाता मन्ना पढ़ते हुए होंठों से पेश की बू देना, पेश की तरफ इशारा करना। कैसे इशारा होगा होंठ गोल करने से? होंठ गोल क्यों करने हैं? होंठ गोल करने से वो हरफ पे उसका इजहार नहीं होगा, लफ्ज़ पढ़ते हुए इजहार नहीं होगा। ये नहीं होगा कि आप लाता मनू ना पढ़ें, लाता मन्ना ही पढ़ेंगे लेकिन होंठ गोल होंगे, लाता मन्ना। तो कहने लगे अब्बा जान आपको क्या हो गया है, आप हम पे एतमाद नहीं करते, आला यूसुफ है यूसुफ पर, यूसुफ के बारे में आप हम पे एतमाद नहीं करते। अब बाप को पता था कि भाई अरे यूसुफ के बारे में अच्छा ख्याल नहीं रखता, तो और फिर जब उन्होंने हज़रत यूसुफ का ख्वाब वगैरह सुना, उन्होंने पहले मना भी किया भाइयों को कि भाइयों को ये बयान ना करना, हज़रत यूसुफ को मना किया ये बयान करोगे तो मजीद हसद में मुबतला होंगे। तो अब इस आयत करीमा से पता लगता है कि वो वालिद हज़रत याकूब हज़रत यूसुफ को भाइयों के साथ जाने नहीं देते थे पहले भी। तो अब भाई शिकवे के अंदाज में बात कर रहे हैं कि हमारा छोटा भाई है, आप हमारे साथ इससे जाने नहीं देते, आप हम पे इतमाद नहीं करते, हम पे इतमाद करें, हम कोई इसके दुश्मन नहीं हैं, हम इसके भाई हैं, व इन्ना लहू लनासिहून, बेशक हम इसके खैर खां हैं। और आम तौर पर इस किस्म की बात तब ही कोई बंदा करेगा कि जब उसको अंदाज़ा हो कोई बंदा मुझ पर एतमाद नहीं कर रहा। बहरहाल वो तो चाहते थे कि इसी तरह से यूसुफ को ले जाएं और अपने प्लान पे अमल करें, तो वो बाप को इस पर तैयार करने की कोशिश कर रहे हैं कि बाप अगर यूसुफ को हमारे साथ भेज दे, अरसिल हु माना गदन, इसको भेज दें हमारे साथ कल। गदन अरबी में आने वाले कल को कहते हैं, गुज़िश्ता कल को क्या कहते हैं? अम्स। गदन का मतलब टुमारो यानी आने वाला कल। इसको भेज दें हमारे साथ कल, अगले दिन उन्होंने पिकनिक का प्रोग्राम बनाया, तो एक दिन पहले बाप के पास आ गए इजाज़त देने के लिए, हमारे साथ यूसुफ को भी भेज दें कल। यरुता वो खाएगा, व यलअब और वो खेलेगा, व इन्ना लहू लहाफिज़ून और बेशक हम लहू उसके लिए लहाफिज़ून अलबत्ता हिफाजत करने वाले हैं, निगरानी करने वाले हैं, हम मुहाफिज हैं, हम निगरान हैं, हम उसको वापस लाएंगे हिफाजत के साथ। हमारे साथ भेजें उसको कल, खाएगा भी खेलेगा भी, हमारे साथ पिकनिक मनाएगा, उस पिकनिक में हम खाने पीने का सामान भी ले जाएंगे, हम खेल कूद भी करेंगे, वो भी हमारे साथ ये काम करेगा। तो ये पिकनिक और ये तफरी करना जायज़ है इस्लाम के अंदर? हज़रत यूसुफ के भाई इजाज़त मांग रहे हैं पिकनिक की बाप से, और बाप नबी है, बाप से पिकनिक की इजाज़त मांगना और बाप का मना ना करना, तो ये दलील है जवाज़ की। इससे पता लगता है इस्लाम पिकनिक से तफरी से रोकता नहीं है, इस्लाम कोई कदगन नहीं लगाता, इस्लाम को असल मसला तफरी से नहीं है, असल मसला अल्लाह की नाफरमानी से है। तो बेटे कहने लगे कि अरसिल हुमाना अब्बा जान, हज़रत यूसुफ को हमारे साथ भेज दें कल। यरता रता से है, रता का मतलब खाना पीना, वो खाए पिएगा,
वयलअब और वो खेलेगा। वइन्ना लहू लहाफिज़ून और बेशक हम उसके लिए अलबत्ता हिफाजत करने वाले, हम उसकी हिफाजत करेंगे। قال إني لا يحزنني أن تذهبوا به وأخاف أن يأكله الذئب وأنتم عنه غافلون। हज़रत याकूब नहीं जो है हज़रत यूसुफ को साथ ले जाने देते थे उन्हें, अभी भी उन्होंने रोका भाई बेटों को हज़रत यूसुफ को ले जाने से, कहा इन्नी बेशक मैं ला यहज़ुनुनी अलबत्ता गम में डालती है मुझे ये बात, अन तज़हबू बिही कि तुम ले जाओ उसे यानी हज़रत यूसुफ को, वाख़ाफ़ु अन याकुलहु ज़िब्बु और मैं डरता हूँ कि खा ले उसको भेड़िया, व अंतुम अन्हु गाफ़िलून और तुम उससे गाफिल हो। वो कहने लगे एक तो जब तुम इसे ले जाओगे यूसुफ को तो मुझे ये बात गम में डाल देगी, हज़रत यूसुफ को तुम्हें ले जाना और हज़रत यूसुफ की इतनी दूरी ये भी मुझ पर बड़ी गिरान गुजरेगी, एक दिन के लिए तुम पूरे ले जाओगे सुबह से शाम तक तो हज़रत यूसुफ मुझसे दूर रहेंगे तो मुझे ये बात गम में डाल देगी अगर तुम इसको लेगे। दूसरी बात वाख़ाफ़ु अन याकुलहु ज़िब्बु, मुझे ये भी डर है कहीं उसे भेड़िया ना खा ले, वअन्तुम अन्हु गाफ़िलून तुम उसे गाफिल हो, तुम अपने खेलकूद में लगे हो, तुम अपने रेसे लगाने में लगे हो और तुम यूसुफ को पीछे छोड़ जाओ और वो इलाका ऐसा है तुम सहरा में जा रहे हो जंगल में जा रहे हो तफरी करने, तो वहाँ तो भेड़िए मौजूद हैं, उस इलाके में भेड़िए मौजूद हैं, कहीं उसे भेड़िया ना खा जाए और तुम उसे गाफिल हो। कालू, अब उन्होंने तो अपने प्लान पर अमल करना था, वो तो पूरी तैयारी करके आए थे, तो वो कहने लगे लइन अकलहु ज़िब्बु अगर खा लिया इसको भेड़िए ने, वनहनु उसबतुन और हम जमात हों 10 लोगों की, बड़ी उम्र के हम 10 लोग हैं हमारी मौजूदगी में अगर भेड़िया खा गया तो इन्ना इज़ल लखासिरून बेशक हम उस वक़्त अलबत्ता खसारा उठाने वाले होंगे, ये तो बड़ी हम निकम्मे होंगे अगर हम 10 भाइयों की मौजूदगी में भी भेड़िया उसे खा गया तो। उन्होंने पूरी तरह बाप को राम करने की और जो है हज़रत यूसुफ को साथ जाने की कोशिश की और वो तैयार हो गए। हाँ जी, पिकनिक की कौन सी से पहले पिकनिक की वो कह रहे हैं पिकनिक पे जा रहे हैं तफरी को मना, मैं ये कह रहा था कि यानी उसमें मैं कह रहा था कि तफरी इस्लाम में मना नहीं है, इस्लाम में तफरी मना नहीं है, अल्लाह ताला तफरी करने से और अल्लाह मना नहीं करते, असल में मना क्या चीज़ है तफरीक के अंदर, ऐसी चीज़ें मना हैं जो नमाज से दूर करें इंसान को, जिसके अंदर इख्तलात मर्द ज़न हो, ऐसी चीज़ें मना हैं, ऐसी चीज़ें मना जिसमें टाइम ज़ाया हो, बिला वजह टाइम ज़ाया हो और उसका फ़ायदा कोई ना हो, और असल चीज़ है कि उसमें इख्तलात मर्द ज़न और अल्लाह की नाफरमानी, लोग शराबें पिएँ और मर्द औरतों के इख्तलात हो, गलत सलत काम हो, कह के लग रहे हों और बेखूब और इंसान यानी वो अल्लाह का डर से ख़त्म हो जाए, वरना तफरी हो सकती है, अगर ये जायज़ ना होती तो हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम बेटों को जाने नहीं देते, उनको मना करते कम से कम, उन्होंने बेटों को मना नहीं किया, उन्होंने ये नहीं कहा कि तुम भी ना जाओ, उन्होंने हज़रत यूसुफ के हवाले से परेशानी का इजहार किया कि मुझसे उसकी दूरी बर्दाश्त नहीं होगी और मुझे डर है कि उसे भेड़िया ना खा ले, बेटों को मना नहीं किया, इसे पता था तफरी जायज़ है और अंबिया भी तफरी करते हैं, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दौड़ लगाई हज़रत आयशा के साथ और इस किस्म के आप तफरी वाला के मामलात में आप शरीक होते थे, आप मजाक भी करते थे लेकिन उसमें झूठ ना हो, तो जहाँ असल में टाइम का ज़िया आ जाएगा, जहाँ इतना कह के लगना शुरू हो जाए कि इंसान कहकों के अंदर जब इंसान ज़्यादा कह के लगाता है तो फिर अल्लाह का डर दूर चला जाता है, तो ये चीज़ें ना हो, इख्तलात मर्द ज़न ना हो, मौसीकी ना हो, हराम चीज़ें खाई पी ना जाएं, तो तफरी में इंशाल्लाह ममानियत कोई नहीं है। फलम्मा ज़हबू बिही, बस जब वो ले गए हज़रत यूसुफ को, आखिरकार बाप को तैयार कर लिया उन्होंने इसरार कर करके, बस जब वो ले गए भी उसको, व अजमाऊ
और उन्होंने इकट्ठा कर लिया, इकट्ठ कर लिया, इत्तिफाक कर लिया। अय्या जालूहू, ये कि वो डाल देंगे उसको, फी गयाबतिल जुब्बी, कुएं की गहराई में, एक गहरे कुएं में डाल देंगे। उनका आखिरकार इसी पर इत्तिफाक हुआ और इसी प्लान के साथ वह यूसुफ को लेकर निकले पिकनिक मनाने अपनी तरफ से। वह अवहैना इलैही, और हमने वही की हज़रत यूसुफ़ की तरफ, लतुनब्बी अन्नहुम, अलबत्त तू ज़रूर ख़बर देगा इन्हें, बिअम्रिहिम हाज़ा, बिअम्रिहिम, अम्र से मुराद यह मामला, उनके मामले की, हाज़ा इस, उनके इस मामले की, उनकी इस तदबीर की, ऐ यूसुफ आप इन्हें ख़बर देंगे, एक वक़्त आएगा, वहुम ला यशऊरून, और वो शऊर नहीं रखते होंगे। वह हज़रत यूसुफ़ को लेकर निकले और उन्होंने अपने प्लान के मुताबिक हज़रत यूसुफ़ को कुएं में डाल दिया। और जब हज़रत यूसुफ़ को कुएं में डाला, हज़रत यूसुफ़ छोटे थे, बड़े नहीं थे, बड़े होते तो वो अपने आप को बचा लेते हैं इन चीज़ों से, लेकिन वो छोटे थे तो कुएं में डाल दिया। अब वो परेशान थे हज़रत यूसुफ़ कुएं में, तो अल्लाह ताला ने हज़रत यूसुफ़ को वही की, उनके दिल में ये बात डाली कि तुम इस कुएं से बच जाओगे और एक वक्त आएगा कि तुम्हें अल्लाह बड़ी नेमतें देंगे और एक वक्त आएगा भाई तुम्हारे पास आएंगे, ये भाई तुम्हें नहीं पहचानेंगे, तुम अपने भाइयों को पहचान लोगे, तब तुम अपने भाइयों को अपने भाइयों का ये बदतरीन अमल भी बताओगे। ये अल्लाह ने हज़रत यूसुफ़ के दिल में बात डाल दी। वाउहैना इलैही, हमने वही की हज़रत यूसुफ़ की तरफ कि आप ज़रूर ख़बर देंगे इनको, अपने भाइयों को, इनके इस साजिश की, इनके इस मामले की। वहम लाया शुरून, और वो शोर नहीं रखते होंगे, भाइयों को नहीं पता होगा, उस हज़रत यूसुफ़ बताएंगे जब, उस वक्त भाई हज़रत यूसुफ़ को पहचानते नहीं होंगे। इसमें कई बातें हैं। एक इसमें ये इशारा मौजूद है कि आप बच जाएंगे कुएं से आप, और ये इशारा मौजूद है कि हज़रत यूसुफ़ को कोई मकान मिलेगा जहाँ भाई हज़रत यूसुफ़ की तरफ आने पर मजबूर होंगे, और हज़रत यूसुफ़ को अल्लाह ने ऐसा मकाम मरतबा दिया होगा भाई तसव्वुर भी नहीं कर सकेंगे कि हमारा वो भाई जिसको हमने कुएं में फेंक दिया तो वो भाई इस मकाम पे मौजूद है, तो वो हज़रत यूसुफ़ के इस मकाम की वजह से हज़रत यूसुफ़ को पहचान नहीं सकेंगे और हज़रत यूसुफ़ उन्हें पहचान लेंगे। हालांकि बड़ा छोटे को पहचान लेता है, छोटा बड़े को, उसके लिए पहचानना मुश्किल होता है। मतलब यूसुफ अलैहिस्सलाम की इतनी उम्र थी उस टाइम कि वो ये सारे इस हद तक जी जी इस हद तक वो उनको तसल्ली मिल जाती। यहाँ वही से क्या मुराद है? देखिए, एक वही होती है जो नबी पर वही होती है जब नबी नबी बन जाता है, वो इस्तलाही वही होती जिस वही से कोई नबी बन जाता है। और कभी कभी वही का इतलाक लुगवी तौर पर हो जाता है, और अल्लाह ताला, हज़रत यूसुफ इस वक्त नबी नहीं थे, अभी छोटी उम्र के थे, तो अल्लाह ताला बाज़ दफ़ा अभी कोई नबी ना भी हो उसके दिल में भी कोई बात डाले, इसको भी वही से ताबीर कर दिया जाता है। इस वही से मुराद फिर इल्का और इल्हाम वगैरह होता है। आपको पता है औरतों में से कोई नबी नहीं होती। अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा की वालदा के दिल में ये बात डाली कि आपने हज़रत मूसा को, अगर फिरौन और उनके दरबारी आएँ हज़रत मूसा को कत्ल करने, तो हज़रत मूसा को ताबूत में डालकर समुंदर में डाल देना। और अल्लाह ने ये हज़रत मूसा की माँ के दिल में ये बात डाली, और ये बात भी डाली कि जब आप दरिया में बहाएंगे तो हज़रत यूसुफ़ वो दरिया में वो डूब नहीं जाएंगे हज़रत मूसा, बल्कि वो हम उसको बचा के भी लाएंगे, हम हज़रत मूसा को नबी भी बनाएंगे। ये सारी बातें अल्लाह ने हज़रत मूसा की माँ के दिल में डाली। वाउहैना इला उम्मी मूसा अन अर्दिई, हमने मूसा की वालदा के दिल में ये बात डाल दी कि इसको दूध पिलाओ। फैदा खिफ्ते अलैही फालकीही फिल यम्मी, जब डर पैदा हो कि फिरौन को, उसके सरदारों को पता लग गया है और वो आ रहे हैं इसको लेने, कत्ल करने, तो फिर समुंदर में डाल देना। फालकीही फिल यम्मी वला तखाफी वला तहज़नी, डरो नहीं, गम न करो। इन्ना रादू इलैही की, हम इसे आपकी तरफ लौटाएंगे वापस। और वजाइलूहु मिनल मुरसलीन, इसे रसूल भी बनाएंगे। अब हज़रत मूसा की वालदा नबी तो नहीं थी, इसी तरह हज़रत मरियम को फरिश्तों ने बशारत दी। तो बाज़ दफ़ा गैर नबी पर भी अल्लाह की तरफ से इल्का और अल्लाह की तरफ से बात आ जाती है,
ज़रूरी नहीं वो अलग तरह से बात आए कोई नबी बन जाए। शहद की मक्खी के को अल्लाह ने ये बात सुझाई है, शहद की मक्खी किस तरह शहद बनाए, तो शहद की मक्खी नबी तो नहीं बन गई। वाह रब्बुका इला नहली, तो इस पर भी वही का इतलाक हो जाता है। ये इस्तलाही वही नहीं है, इसका मतलब ये नहीं कहता यूसुफ़ इस वक्त नबी बन चुके थे, ये ज़रूरी नहीं है। चलें इंशाल्लाह इसको कल मुकम्मल करेंगे। سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين